लोबो, संडे आफ्टरनून को मेरा बेटा ट्रेन में से गिर के मर गया था। मंडे मॉर्निंग को वीरू शास्त्रबुद्धे ने इसी कॉलेज में लेक्चर दिया था। सो डोंट टेल मी दैट नॉनसेंस। मैं आपको सिंपैथी दे सकता हूँ, एक्सटेंशन नहीं। सॉरी। वो बेवकूफ सोच रहे हैं कि इधर प्रेशर पड़ने की वजह से मर गया, और पिछले 4 साल से जो यहाँ प्रेशर पड़ रहा है उसका क्या?